السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والقمر قدرناه منازلا حتى عاد كالعرجون القديم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میں سب سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہوں بے پا درود و سلامتی ہو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم ناظرین کرام, گزشتہ دو ایپیسوڈ سے سورج, چاند, آسمان, زمین, رات اور دن کا آنا, یہ جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے مخلوقات ہیں, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان مخلوقات کے بارے میں قرآن مجید میں کیا ارشاد فرمایا ہے, اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ان مخلوقات اور ان نشانیوں کو دیکھنے کے بعد ایک آدمی کو توحید پر قائم رہنا ضروری ہو جاتا ہے, اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے وجود کو تسلیم کرنا اور توحید میں اور پکے طریقے سے آدمی کو اپنا عقیدہ پختہ کر لینے کے لیے نشانیاں کافی ہیں انشاءاللہ. گزشتہ ایپیسوڈ میں بات ہماری یہاں پر آ کر رکی تھی کہ جیسے رمضان المبارک شروع ہوتا ہے تو چاند کے مسئلے کو لے کر بعض اوقات کچھ خفیف سا ڈفرینس آف اوپینین نظر آتا ہے. مثال کے طور پر ایک طرف یہ کہنے والے لوگ ہم کو نظر آتے ہیں کہ یونیورسل مون سائٹنگ کا خیال کرتے ہوئے مکے میں جیسے عید کا اعلان ہو جائے گا یا پہلی مرتبہ جہاں پر بھی چاند نظر آ جائے گا اس کے حساب سے ہم اپنا رمضان شروع کریں گے, اس کے حساب سے ہم اپنا رمضان کا اختتام کریں گے. اور دوسری طرف ایک اوپینین یہ نظر آتا ہے کہ ریجنل مون سائٹنگ یعنی جو ایریا ہوتا ہے اس ایریے کے حساب سے آدمی فیصلہ لے, یہ نہ دیکھے کہ دوسرے مقامات پر یا دور کے ملکوں میں کیا ہو رہا ہے اس کو نہ دیکھے, بلکہ اپنے ریجنل مون سائٹنگ کے حساب سے آدمی فیصلہ لے. تو ایک عام آدمی کیا کرے گا اگر جہاں پر وہ رہتا ہے, اگر وہ دیکھے کہ وہاں پر اختلاف ہو رہا ہے, جس گاؤں میں, جس شہر میں اگر وہ دیکھ رہا ہے کہ اختلاف ہو رہا ہے, تو اس اختلاف کو ختم کرنے کی کیا شکلیں؟ تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اجتماعیت کی بڑی اہمیت ہے. اگر ہم پڑھتے ہیں ترمذی شریف حدیث نمبر 697 میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں ارشاد مبارک ملتا ہے, الصوم یوم تصومون والفطر یوم تفطرون والاضحى یوم تضحون, روزہ پورے لوگ مل کر روزہ رکھو, پورے لوگ مل کر افطار کرو اور پورے لوگ مل کر قربانی دو. یعنی کہ اجتماعیت کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ ایسے ہی ایک اجتہادی مسئلے میں جب انہوں نے دیکھا کہ جس امام کے پیچھے وہ نماز پڑھ رہے تھے تو بہرحال لوگوں نے ان سے پوچھا کہ آپ کی رائے تو الگ ہے, امام صاحب کی رائے تو الگ ہے, تو ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا ارشاد فرمایا, الخلاف شر, یعنی بعض جگہوں پر اختلافات شر پیدا کر دیتا ہے. خاص طور سے عید کا معاملہ جو ہوتا ہے ہندوستان میں, جنرلی عوام میں یہ بات مشہور ہے, عوام میں یہ بات پائی جاتی ہے کہ آپ کی عید الگ میری عید کا الگ کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ آپ مسلمان نہیں میں مسلمان ہوں, یا میں مسلمان نہیں آپ مسلمان ہیں. یعنی لوگ عید کو مسلمان ہونے اور نہیں ہونے کا مسئلہ بنا لیتے ہیں. تو عوام میں چونکہ یہ مزاج ہے تو اس وجہ سے اس کی رعایت اور کرنی بہت ضروری ہے. شیخ البانی رحمت اللہ علیہ جو بڑے شد و مت کے ساتھ یہ اعلان کرتے ہیں کہ پوری دنیا کی رویت ایک ہی ہونی چاہیے, لیکن شیخ البانی رحمت اللہ علیہ بھی کیا کہہ رہے ہیں کہ جب تک پورے لوگ اجتماعیت کے ساتھ اس مسئلے کو نہیں مانتے, لوگوں کو چاہیے کہ اپنے اپنے مقامات پر جہاں آپ رہتے ہیں ان کے حساب سے آپ عید منائیے. کیوں؟ اگر وہ حرام ہوتا, وہ ناجائز ہوتا, تو کیا ایک حرام چیز کا فتویٰ دیتے؟ اور اسی طریقے سے حق اور باطل کا کلمہ اگرچہ کہ استعمال کیا گیا, لیکن اجتہادی مسئلے میں حق اور باطل, یہاں پر بھی عوام میں ایک غلط فہمی ہے. حق اور باطل, علماء کرام کے پاس حق اور باطل کے کلمات بالکل الگ کانٹیکس میں استعمال ہو سکتے ہیں, لیکن عوام میں حق اور باطل کا مطلب کیا ہے اس کو کفر اور ایمان کا مسئلہ سمجھا جاتا ہے. یعنی باطل کو مٹانے کے لیے حق کے خاطر جان دے دینی چاہیے, یہ رجحانات پائے جاتے ہیں. اس وجہ سے یہ مسئلہ راجے اور مرجو, ایک آدمی کے پاس جو چیز راجے ہوتی ہے اس کو وہ حق کہہ سکتا ہے, اور بعض اوقات اس کو اتنا یقین ہوتا ہے
कि ये मरजू ही है और वो उसका कहता है कि बातिल है, यानी कि वो उसके हिसाब से गलत है, लेकिन ये लेवल का बातिल नहीं है कि मजबूरी में उस पर ना चला जाए। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह कह रहे हैं उनके फतवे के हिसाब से तो राजे यही है कि यूनिवर्सल मून सेटिंग है, पूरी दुनिया की एक रुयत होनी चाहिए, लेकिन उसके बावजूद भी शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह क्या कह रहे हैं कि जब तक इज्तिमाईयत कायम नहीं हो जाए आपको चाहिए कि आप अपने मकाम के लोगों का साथ दें। मतलब ये है कि इज्तिमाईयत की कितनी अहमियत है आप इससे अंदाजा लगाइए। तो बहरहाल इस मसले को इज्तिहाद के मसले के हद तक ही रहने दिया जाए, इसको अकीदे का या एक दूसरे को गुमराह या फासिख या काफिर या कुफर व ईमान का मसला ना बनाया जाए। ये एक फिक्ही मसला है, एक इज्तिहादी मसला है। हर आदमी अपने अपने तौर पर मेहनत करेगा तो इंशाल्लाह ये उलमाए किराम ही है जो मेहनत कर रहे हैं। अगर कोई कहता है कि आलमी रुयत वहदा का अगर कोई आदमी कायल है तो वो भी उलमाए किराम की बहुत बड़ी तादाद है। अगर कोई कहता है कि नहीं लिकुल्ली बलद रुयतुहुम के हर रीजनल का हर एरिया का किसी भी वजह से या तो हाकिम या किसी एक मुल्क यानी इत्तेहाद कायम करने के लिए किसी ने एक ऐलान कर दिया है या मतला की वजह से अलग अलग वजह से बहरहाल किसी ने भी ऐलान किया है कि नहीं हम मकामी रुयत ही के हिसाब से चलेंगे तो बहरहाल दोनों मसलों में भी उलमाए कराम के जम्मे गफीर है। और ये मसला आज का नहीं है बल्कि खुद सहाबा कराम ताबईन के जमाने में भी के क्या मकामी एतबार से चलेंगे या हम दूसरी जगह की रुयत ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं, इस मसले में बहुत कदीम जमाने से ये गुफ्तगु चले आ रही है। अगर आप पढ़ते हैं सही मुस्लिम में जो हदीस कुरैब के नाम से ही मशहूर हदीस है उसके अंदर भी अगर आप पढ़ेंगे तो आपको ये बात समझ में आएगी। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला मदीने में जो चांद नजर आया था, हिलाल नजर आया था, उसके हिसाब से जब उन्होंने रोजे कंटिन्यू किए तो कुरैब जो के इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला की निगरानी में रहा करते थे वो मदीने से सीरिया की तरफ गए। उस जमाने में सीरिया में मुआविया रज़ी अल्लाह तआला वहां पर मौजूद थे। कहा कि मुआविया रज़ी अल्लाह तआला और उनके सब लोगों ने सीरिया में चांद देखा है लेकिन आपके चांद देखने में और उनके चांद देखने में दिनों का फर्क आ रहा है, तो क्या हमारे लिए मुआविया रज़ी अल्लाह तआला और उनके असहाब की रुयत क्या हमारे लिए काफ़ी नहीं है? और ये सीरिया मदीना दोनों के दरमियान लगभग 700 किलोमीटर का फासला है, यानी कि आज के दौर में अगर आप देखते हैं तो सीरिया और मदीना के लोग लगभग एक ही वक्त पर ईद मना रहे हैं, लेकिन उस जमाने में कभी चांद वहां पर नजर आता है और कभी चांद यहाँ पर नजर नहीं आता। आपने संदा लगाया कि अल्लाह सुबहान व तआला चांद को दिखाने वाले अल्लाह ताला कादिर है कि कब कहाँ पर किस अंदाज में जोग्राफिकल जो बाउंड्रीज है और इसी तरीके से दिखने और ना दिखने का जो फर्क है जमाने के हिसाब से हालात के हिसाब से, यानी अल्लाह सुबहान व तआला ये पूरा निज़ाम चला रहे हैं। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया सोमो लिरुयतिही व अफ्तरू लिरुयतिही, यानी चांद के देखने से रोज़ा शुरू होता है और चांद के देखने पर रोज़ा ख़त्म होता है। इससे ये बात साबित होती है कि इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन कह रहे हैं कि हमारे लिए मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन की रुयत काफ़ी नहीं। इसका मतलब ये मसला बड़ा कदीम है, यानी उस ज़माने में भी ये मसला उठा था कि अगर कोई आदमी ये कहे कि नहीं एक मर्तबा रुयत साबित हो जाने के बाद हर जगह पर लाजिम हो जाती है, अगर कोई ये ओपिनियन रखता है तो फिर इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन के बारे में क्या हमें तसव्वुर करेंगे कि उनसे एक रोज़ा छूट गया? अगर आप कहते हैं लाजिम है इसको इस बारे में छोड़ दिया जाए कि ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, और अगर वहाँ पर सवाल ये नहीं उठा कि अगर आपको पहले मालूम हो जाता तो क्या आप उसके हिसाब से मानते या नहीं मानते, वाज़े लफ्ज़ों में इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला ने कह रहे कि हमारे लिए मुआविया रज़ी अल्लाह तआला की रुयत काफ़ी नहीं। वहाँ ये टॉपिक नहीं चल रहा है कि वहाँ देख लेने के बाद आखिर किस वजह से आपने छोड़ दिया, क्या इस वजह से क्योंकि ताखिर से आपको इन्फॉर्मेशन मिली? उन्होंने ऐसा नहीं कहा कि मुझे देर से इन्फॉर्मेशन मिली, पहले अगर मिलती तो शायद मैं डिसीशन कुछ और लेता, ऐसा कुछ नहीं कहा। उन्होंने सीधे सीधे अल्फाज में कलिमात में उन्होंने ये बात कही कि हमारे लिए उनकी रुयत काफ़ी नहीं। इसका मतलब ये निकला कि ये ओपिनियन ये राय सहाबा इकराम से चलते आ रही उस ज़माने से, और इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन के इस मौकिफ की मुखालफत करने वाले भी आपको नजर नहीं आएंगे उस ज़माने में। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन के इस मौकिफ की मुखालफत करने वाले भी आपको नजर नहीं आएंगे उस ज़माने में। और
इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अपनी तरफ नस्बत नहीं दे रहे कि मैंने उसको समझा है, हालांकि इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अगर समझते भी हैं तो बाद वाले लोगों के इस्तेमबात से बेहतर तो इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला का इस्तेमबात है, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला के बारे में क्या कहा, अल्लाहुम्मा अल्लिमहु तंज़ील व फक्किहु फित्तावील, कि अल्लाह तू ने कुरान मजीद तंजील के बारे में इल्म अता कर और इनको तावील की गहराई अता कर। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ जिस सहाबी को मिली, वो सहाबी का इस्तेम्बात अगर मान भी लीजिए कि उन्होंने इस्तेम्बात किया, तब भी हमारे इस्तेम्बात से बाद वालों के इस्तेम्बात से तो वह इस्तेम्बात में पावर है, लहू हज़्ज़ुम मिनल कुव्वा, जैसा शेख बिन बाज़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाने के इसके अंदर बहुत बड़ी कुव्वत पाई जाती है। और मुहद्दिसीन ने अगर आप पढ़ लीजिए सही मुस्लिम में, अगरचे के इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह बाब नहीं बांधा, इमाम मुंज़िरी ने मुख्तसर सही मुस्लिम में जो बाब बांधा है, या इसी तरीके से इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह ने जो बाब बांधा है उसके अंदर ये लिखा हुआ है, लिकुल्ली बलदिन रुयतुहुम, कि हर एरिए की रुयत उनके लिए खास है, यानी दूसरे जगह की रुयत दूसरे मकाम पर हुज्जत नहीं हो सकती। तो बहरहाल मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि अगर दो राय हैं तो ऐसी बात नहीं कि वो ख्वाहिशात की बुनियाद पर है, हर राय वाले के पास अपनी दलीलें हैं। अगर कोई कहता है कि नहीं यूनिवर्सल मून साइटिंग होना चाहिए तो उनके पास भी एक दलील है, सुमू लिरुयति ही व अफ्तरू लिरुयति ही, यानी सुमू ज़ाहिर बात है ये पूरे उम्मत के लिए है, पूरे इंसानों के लिए है, ये उमूम है, और अल-अम्रु यदुल्लु अलल वुजूब, एक अमर होता है तो उससे वाजिब साबित होता है, और इसके अंदर जो उमूम है वो सारा उमूम अपने उमूम पर कायम रहेगा। लेकिन फिर दूसरी तरफ उसूली नुक्ता ये है कि अल-अम्रु यदुल्लु अलल वुजूब, यकीनन अमर का सीगा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई चीज़ का हुक्म देते हैं तो उससे चीज़ वाजिब हो जाती है, लेकिन उसूल अभी कंटिन्यू हो रहा है, इल्ला इदा दल्लत करीनतुन सारिफा, लेकिन अगर कोई ऐसा करीना आ जाए जो उसके वजूब को फेर देता है तो फिर वो वजूब ख़त्म होके उसके अंदर वाजिब का माना ख़त्म हो जाता है। तो अगर कुरैब वाली रिवायत पर अगर आप गौर करते सही मुस्लिम के मुताबिक तो हा कदा अमराना, वहाँ पर भी तो नस्बत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हो रही, और इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला कह रहे कि हम मुआविया रज़ी अल्लाह तआला की रुयत को हम काफ़ी नहीं समझते, तो ये करीना क्या काफ़ी नहीं है कि एक वजूब को फेरने के लिए? तो ज़ाहिर बात है दूसरी तरफ भी ओपिनियंस है। तो जो हजरात जो ओपिनियन रखने वाले राय रखने वाले ये कहते हैं कि हर एक को अपने अपने मकाम के हिसाब से छोड़ देना चाहिए, तो उनके दलाइल भी पावरफुल नज़र आते हैं, और जो अमूमी तौर पर जो हजरात इस बात के कायल हैं कि नहीं सबकी रुयत एक ही होनी चाहिए, उनके भी दलाइल अल्हम्दुलिल्लाह दोनों तरफ भी उलमाए कराम है, और जो फ़र्क के कायल हैं रुयत वहदा के कायल नहीं है। तो आप देखिए सूरज पर गौर करिए, आप मिसाल के तौर पर सूरज जो गुरूब होता है और जो टाइमिंग जोन है इंडिया के और सऊदी अरब के अगर आप देखें तो लगभग 2.5 घंटे का फ़र्क हो जाता है। और इब्ने उसैमिन रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे जब आपने सूरज के फ़र्क को मान लिया और आप अपने अपने हिसाब से लोग जोहर पढ़ते हैं असर पढ़ते हैं, किसी ने ये नहीं कहा कि मक्के के टाइम के हिसाब से जोहर पढ़ी जाएगी, मक्के के टाइम के हिसाब से असर पढ़ी जाएगी, तो उसी तरीके से जब आपने सूरज के फ़र्क को तस्लीम कर लिया, जबकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी कहा ना अगर यहाँ से सूरज तुलू हो जाए और सूरज यहाँ पर गुरूब हो जाए तो फ़कद अफ्तर साइम, तो रोज़ेदार के रोज़ा खोलने का टाइम आ गया। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त पर ये जुमला कह रहे थे तो उस वक्त पर पूरी दुनिया के लिए कह रहे हैं या सामईन किराम वहाँ पर महदूद थे, वो सामईन थे जो अरब में और मक्के में रहा कर रहे थे जिनको मालूम था कि सूरज कब डूबेगा, तो ज़ाहिर बात है उसके मुखातिबीन महदूद ही हैं, उसको आम ना कर दिया जाए। देखिए दलाइल तो दो तरफ भी, तो ये जो फ़र्क है मिसाल के तौर पे कोई आदमी ये कह सकता है कि नहीं उस ज़माने में टेक्नोलॉजी नहीं थी, उस ज़माने में वसाइल नहीं थे, अगर वसाइल होते तो देखिए अपनी तरफ से कयास या अपनी तरफ से कोई ख्याल लाते और कहते हैं दलील, दलील नहीं, आपका एक सवाल सवाल ही है, सवाल दलील नहीं बन सकता, सवाल को सवाल की हद तक ही रहने दिया जाए। लेकिन अगर कोई आदमी कहेगा ना उस ज़माने में टेक्नोलॉजी नहीं थी, मोबाइल नहीं था, अगर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अगर बात करने का मौका मिलता तो डिसीशन कुछ और होता। मेरे भाई हदीस में अल्फाज
बहुत ही वादे है कि अगर मुझे पहले पता चल जाता तो मेरा डिसीजन कुछ और होता, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये आपके अपने अल्फाज है। सही मुस्लिम की रिवायत में यह है कि हमारे लिए उनकी रुयत काफी नहीं है। इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला से किसी ने ये नहीं कहा कि आप मालूमात होने के बावजूद भी एक रोजे की कजा नहीं दे रहे हैं। क्या कोई आदमी ये कहेगा कि इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला दुनिया से चले गए और उनके सर पर एक रोजे की कजा है? क्या कोई आदमी ऐसा कह सकता है? क्योंकि उनको मालूम होने के बावजूद एक रुयत मालूम होते ही सब पर लाजिम हो जाती है। अब अगर लोग ये कहते हैं कि नहीं उस जमाने में टेक्नोलॉजी नहीं थी, तो हम ये कहेंगे कि शायद कि आपको बुर्द का अंदाजा नहीं है। आप बुर्द, उस जमाने में बुर्द का एक सिस्टम पाया जाता था। बुर्द का मतलब होता है कि फास्ट तेज भागने वाला घोड़ा मुतयन किया जाता था और तेज खबरें लाने का सिलसिला उस जमाने में था। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के मुताबिक ये है कि एक घोड़ा एक घंटे में लगभग 60 से 70 किलोमीटर भाग सकता है, यानी कम से कम 60 यानी कि 75 किलोमीटर 80 किलोमीटर तक भाग सकता है। लेकिन अगर पहाड़ और पथरीले इलाके हों तो ऐसे ऊपर 60 किलोमीटर भाग सकता है, 50 से 60। अब मान लीजिए कि अगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस जमाने में, आपने क्या कहा, सही बुखारी हदीस नंबर 1906 और 1909 में, 1906 में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमें फरमान मिलता है, फैन गुब्बी अलैकुम, अगर बादल छा जाए तो क्या करो? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं कहा कि बादल अगर छा जाए तो चारों तरफ घोड़े जो है जोहर से दौड़ा कर रखो और तकरीबन 60 किलोमीटर अगर मान ले तो डेढ़ घंटे में घोड़ा भाग कर आ सकता है, इशा तक भी घोड़ा भाग के आ सकता है, 9 बजे तक भी, 10 बजे तक भी, 11 बजे तक भी घोड़ा भाग कर आ सकता है। अगर डेढ़ घंटा मुसलसल घोड़ा अगर चलेगा तो लगभग 60 से 70 किलोमीटर, 80 किलोमीटर, अगर 90 किलोमीटर भी कवर कर लेता है तो आपको मालूम है कि बादोखात मैं हैदराबाद में कई मरतबा देखता हूँ कि एक एरिया में हैदराबाद का जो पूरा है 30 किलोमीटर 40 किलोमीटर, एक जहाँ पर बारिश खूब पड़ती है, हैदराबाद के दूसरे हिस्से में बारिश पड़ती नहीं है। लोग कहते हैं कि आपके पास बारिश हो रही है, मैं जब हैदराबाद के दूसरे एरिया वालों से पूछता हूँ तो लोग कहते हैं हमारे तो बारिश ही नहीं हुई। मतलब क्या निकला, 20-30 किलोमीटर के फासले में मौसम चेंज हो सकता है, बादल आपको जो नजर आए दूसरे पे बादल नजर नहीं आ सकते, जरूरी नहीं है। हाँ, बादोखात लंबा लंबा एरिया एरिया बादल में हो सकता है, लेकिन हमेशा ऐसा होना कोई जरूरी नहीं है। खास तौर से मक्के का मौसम, अरब का मौसम, तो आप जानते हैं कि वहां पर बादल के कंडीशन कितने रेयर पाए जाते हैं। और अगर आप मान भी ले, अगर आप ये कह भी ले कि बादल के हिसाब से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया, जैसे ही बादल हो जाए तो सिंपल आप ये करें कि शाबान को आप 30 कर ले, वो दिन मुकम्मल करें, शाबान ही काउंट कर ले, रमजान अभी शुरू नहीं हुआ। कितना आसानी से मसला हो गया। आपने ये नहीं कहा कि चारों तरफ घोड़े भगाए जाए और मगरिब में जैसे ही अगर कोई कहीं पर भी चारों तरफ में कहीं ना कहीं तो बादल छटेगा, तो लिहाजा वहां की खबर ला कर दे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा तकल्लुफ नहीं किया। मतलब ये है कि दूसरी जगह की खबरें लेना ऑप्शन है, इख्तियारी है। कभी काफिला आता था, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिलती थी तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक्सेप्ट कर लेते थे, और कभी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि इत्तला नहीं मिली तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि बादल हो तो लिहाजा शाबान को मुकम्मल करो, एक दिन और बढ़ा लो, अभी रमजान शुरू नहीं हुआ। इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला के ज़माने में इत्तला नहीं मिली, उन्होंने रोज़ा कंटिन्यू कर लिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक काफिला आया, इत्तला दी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक्सेप्ट कर लिया। क्या पता चलता है इन बातों से? ये पता चलता है कि एक्सेप्ट करना या नहीं करना, वहाँ पर इज्तिमाइयत कायम करने के लिए अगर हाकिम फैसला ले रहा हो या वहाँ का मुफ्ती फैसला ले रहा हो या हिलाल कमेटी फैसला ले रही हो, तो ये मसला उनके सवाबदीद पर छोड़ दिया जाए। इज्तिमाइयत कायम करने के लिए जो सबसे मुनासिब शक्ल होती है वो राय ली जाए। तो मसला आप इनफरादी तौर पर, एकेडमिक लेवल पर आप अपने तौर पर एक राय रख सकते हैं, लेकिन जब अमल का मसला आएगा तो ऐसे वक्त पर इस्तेमायत का साथ दे। यानी कि तीन ओपिनियन हो गए। एक ये है कि आदमी को ये कहे कि मैं आलमी रुयत वहदा का कायल हूँ, आप हो सकते हैं, दलायल है, उलमा की बहुत बड़ी तादाद है। एक आदमी कहता है नहीं मैं मकामी रुयत का कायल हूँ, आप भी ये राय रख सकते हैं। यूनिटी आने का एक तरीका ये है कि आप अपनी इंफरादी राय की कुर्बानी दीजिए,
इज्तमाइयत के क़याम के लिए जिस मकाम पे आप रहते हैं वहाँ की मेजॉरिटी को फॉलो कर लेने से इज्तमाइयत आ जा सकती है तो अल्हम्दुलिल्लाह आप मेजॉरिटी का साथ दीजिए, लेकिन वहाँ की माइनॉरिटी के दलायल से अगर मेजॉरिटी मुतमईन होकर पूरे मान लेते हैं तब भी कोई गुंजाइश नहीं। बहरहाल इज्तमाइयत कायम होनी चाहिए। एंड में चंद लोगों के इख्तलाफात की वजह से इख्तलाफ का माहौल और एक बड़ा गंभीर मसला बन रहा है, तो वो चंद लोगों को चाहिए कि अपने राय की कुर्बानी दे, चाहे वो जिस ओपिनियन के भी कायल हो। तो ये है मेरी बातों का चंद खुलासे। वैसे तो और भी दलील है, फमन शहीदा मिनकुम अश्शहर, उससे भी इस्तदलाल किया है। इस्तदलालात बहुत अपने उसकी तवील अपनी जगह पर किताबों में उसको आप पढ़ सकते हैं। मैंने आसान अंदाज में अवामुन्नास के लिए एक सबक देने की मैंने कोशिश की है कि इंफरादी राय की कुर्बानी और इज्तमाइयत का साथ देते हुए इत्तेहाद की मिसाल कायम करना इस मसले का यही हल है इंशाअल्लाह। वल्लाहु आलम बिस्सवाब, अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह सुबहान व तआला हमें हर साल रमज़ान मुबारक मिलजुल कर इज्तमाइयत की हालत में मनाने वाला बनाए और ऐसा काम करने से हमको अल्लाह सुबहान व तआला बचाए जो कुरान और सही हदीस के खिलाफ हो। आमीन। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।